फिर स्वागत है मेरे चैनल पर। आज हम फिर से खेल रहे माइनक्राफ्ट अपने फिर से विलेज में। क्या बात है यार। अरे बिल्ली तेरा बच्चा आ गया। ओए आजा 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 मछली के नाम से तो अब मैं नहीं हिलूंगा, अब मैं नहीं हिलूंगा, अब मैं नहीं हिलूंगा। प्लीज आजा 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 आजा। ओ सिर्फ 2 ही बार में टेम हो गई भाई। कितना फीड खाएगी रे। क्या ना हाँ ठीक है। रोए चिप्स आया था क्या? नहीं आया था। और देखते हैं अभी कितना पैसा है। अभी तो सिर्फ उतना ही है। ट्रेडर क्या ट्रेड कर रहा है? हाँ, क्या ट्रेड? सब एमराल्ड में बेच रहा है गधे। हाँ क्या हाँ बोलते हैं? मार मेरे को। डर गया मेरे को। अरे गधे एक दूसरे में लड़ाई हो रही है। दोनों एक दूसरे में लड़ाई हो रही है। हेलो तेरे उन लोगों का बीच में नहीं पड़ा। दोनों मरेंगे। मार देता हूँ या मैं तेरा साथ दिया हूँ। अब आया आया और मैं फिर से जा रहा हूँ अपने इस बिल्डिंग में। और मेरे को वहाँ कुछ पढ़ना भी है। आर्मर वार्मर खुद चलो पढ़ो क्लिक। हाँ कुछ लिखा तो नहीं हुआ है फिर भी। हाँ ठीक थी। अरे यार सब समझ आ गया पूरी में। कोई चुरा लिया। ओ यार वर्क ही नहीं कर रहा है। तो फिर आज के वीडियो में इतना काफ़ी है। आज मेरी बहन लोग आए हैं उसके लिए आज इतने वीडियो में काफ़ी है। और अगले वीडियो में हम लोग नेदर पोर्टल में जाके जाएंगे हम लोग आपके पास घाट में। और टाटा बाय बाय।